Assalamualaikum everyone. We welcome you to our YouTube channel Noorehna. If you like our videos and channel, then please do like and subscribe to it. और आज हम बना रहे हैं चिकन एंड लैम्ब का बारबेक्यू और उसके इंग्रेडिएंट्स कुछ यूँ हैं। चाहिए 2 टेबलस्पून सूखा धनिया, 2 टेबलस्पून ज़ीरा, 3 tablespoon दड़ा मिर्च, 2 tablespoon salt। इसको हम पीस लेंगे। जी, अब हमने इसको पीस लिया है और इसकी जो खुशबू है बहुत ताज़ा जो पीसा है, इसकी खुशबू बहुत प्यारी है और बहुत अच्छी आ रही है। जी नाज़रीन, तो जो ये मसाला हमने अभी पीसा था, ये हमने 3 kg लैम्ब और 3 kg चिकन में लगाना है। तो इतना मसाला आपको 3 kg लैम्ब और 3 kg चिकन में इस्तेमाल हो जाएगा आसानी से। और ये हम अब आपको लगाना सिखा रहे हैं। देखिए आप, इस तरह हम इसको डालते जा रहे हैं मसाले को और तह बतह हम लैम्ब के पीसेस रखते जा रहे हैं। और इसका बारबेक्यू जो है बहुत मज़े का बनता है, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और जी नाज़रीन, तो अब ये मसाला तकरीबन हम रेडी होने वाला है, इसको लगने वाला है और तकरीबन हम इसको रखते हैं 3 से 4 घंटे। अगर आपने सुबह में मसाला लगाया है तो शाम में फिर आप इसको बारबेक्यू के लिए ये बिल्कुल रेडी हो जाता है, जो लैम्ब का गोश्त है, और फिर हम इसको बना सकते हैं। इसके ऊपर अब हम एक लेमन को निचोड़ देंगे। जी, फिर इसको कवर कर कर आप रखें। और इसको हमने फ्रिज में डाल के रखना है या वहीं बाहर? इसको हमने रखना है बाहर ही। जी नाज़रीन, तो ये हम यूज़ कर रहे हैं चिकन थाई फिलेट्स और उसको फिर हम काट लेंगे। जी, और एक और बात कि इसकी जो हमने चर्बी है साइड पे जो लगा हुआ है, वो हमने इसलिए नहीं ज़्यादा साफ़ कर रहे क्योंकि जब ये बारबेक्यू होगा तो वो वैसे ही उसका ना निकल जाएगा, ऑयल जितना भी है वो गिर जाएगा, तो वो वैसे ही उसके। और ये इतना ऑयल ज़रूरी होता है कि हम बारबेक्यू में रखें, वरना फिर ये बारबेक्यू है, अगर ऑयल ना हो, चर्बी ना हो, तो ये बहुत ड्राई होगा, ड्राई पकेगा। ये इसको हमने इतने बड़े पीसेस में काट लेना है चिकन को, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं करने। जी नाज़रीन, तो सफाई करते वक्त इसकी जो हम चिकन उतार रहे हैं, इसकी चर्बी हम ज़्यादा नहीं उतार रहे क्योंकि हम इतना रखना चाहते हैं कि बारबेक्यू करते वक्त इसका ऑयल वैसे भी निकल जाएगा और इसमें हमने कोई और ऑयल नहीं डालना बारबेक्यू में। इसका अपना ही ऑयल होगा और जो निकलेगा उसमें वो पक जाएंगे, ग्रिल हो जाएंगे। जी नाज़रीन, तो अब हम मसाला लगाने लगे हैं चिकन में और हमने लहसुन और अदरक के
2 टेबलस्पून लिए हैं, उसे हमने अच्छी तरह कूट लिया था। और इसके बाद हम इसमें लेमन भी डालेंगे और वो जो मसाला जो हमने बनाया था पहले, वो मसाला भी हम डाल देंगे, लेकिन हमने उसमें मिर्चें हमने थोड़ी सी ज़्यादा डाली। सुर्ख मिर्च जो है, दड़ा मिर्च, वो आप इस पे ज़रूरत इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये अब हम निचोड़ रहे हैं इसके ऊपर लीमू। इसको फिर अच्छी तरह से आपने ग्लव्स, कोशिश करें कि आप ग्लव्स पहन लें। ये ग्लव्स नहीं पहनेंगे तो मिर्चें फिर हैं, ये मिर्चें हाथ में लग जाएंगी। अच्छी तरह से इसको फिर एक बार आपने मिक्स कर देना है। और ये जो चिकन की क्वांटिटी थी वो 3 kg ही थी। और इतना मसाला जो हमने पहले बनाया था, आपको बताया था, ये वही मसाला है जो आधा हमने उसमें डाल दिया था लैम में, और आधा हमने चिकन के लिए रख लिया था। 1 लीमू था। जी नाज़रीन, तो अब हम इसको, ये मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है और अब हम इसको 3 से 4 आवर्स के लिए हम ढाँक कर रख देंगे। और फ्रिज में नहीं रखेंगे, बाहर ही रखेंगे, क्योंकि मौसम आजकल बहुत अच्छा है, ठंडा है। तो अगर मौसम बहुत गर्म है तो फिर आप फ्रिज में रखते हैं, फ्रीज़ ना करें, फ्रिज में नीचे रख सकते हैं। जी, अब बाकी की जो रेसिपी है वो हम आपको कुछ देर बाद शाम में दिखाएंगे, जब हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे बारबेक्यू को। जी नाज़रीन, तो जो हमने मसाला लगाकर सुबह लैम और चिकन रखा था वो हम बनाने लगे हैं। और हम तकरीबन ये 10 से 15 मिनट में चिकन को बनाने के लिए पक जाएगा। और जो लैम का मीट है वो तकरीबन 15 से 20 मिनट लेता है पकने में। और ये बात याद रखिए कि आप कोयलों पे अगर बनाएंगे तो ज़्यादा मज़े का बनेगा, और अगर आप गैस का स्टोव यूज़ करते हैं तो उतना टेस्ट उसका नहीं आएगा जितना कि वो कोयलों के ग्रिल पर आता है। जी नाज़रीन, तो हमारी ये बारबेक्यू की रेसिपी चिकन और लैम की बिल्कुल तैयार है। तो हमारी बारबेक्यू चिकन और लैम की रेसिपी बिल्कुल तैयार है। और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और राइट साइड पर बेल बटन को ज़रूर दबाइए और हमारी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा ये कैसी लगी। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह निगहबान।